bas. One more time. Right, left. हाँ, good. Yes. बिल्कुल use. Welcome on the channel The Crack Pack. Up ahead we have Dr. पंकज चौधरी. इस वीडियो में आप देखने वाले हैं कमर दर्द, गर्दन दर्द, साइटिका और पूरी बॉडी का एडजस्टमेंट जो कि परफॉर्म किया गया है बहुत ही ट्रेंड डॉक्टर के द्वारा. इस तकनीक से पुराने दर्द का इलाज किया जा सकता है जो कि बहुत ही इफेक्टिव है. वॉकिंग पे झुकने पे या फिर पे वॉकिंग में है और झुकने में. फ्रंट तो बिल्कुल नहीं झुक पा रहा. फॉरवर्ड बेंडिंग. हाँ, और जैसे राइट में इस साइड में पेन जाता है. राइट होते ही बस पेन. लेफ्ट में हाँ. सबसे पहले आपका असेसमेंट करते हैं, उसके बाद अलाइनमेंट करते हैं. ओके. ये टाइट हो रहा है. सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, रिलैक्स. उल्टा लेटिए आराम से, धीरे धीरे. एक बार ये वाला पेन सबसे ज़्यादा है. ये वाले पैर को फोल्ड कीजिए, लूज करिए, लूज उठाइए. बिल्कुल लूज. सांस लीजिए, छोड़िए, बस. सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, बस. रिलैक्स, सॉरी. सांस लीजिए, छोड़िए, लाई डाउन स्ट्रेट. सीधा लेटना है आपको. सांस लीजिए, छोड़िए. यस. ब्रीद इन, ब्रीद आउट. वन मोर टाइम. बस. रिलैक्स. लूज. ब्रीद इन, ब्रीद आउट. Trust. लेफ्ट शॉर्टन हो रहा है. हाँ, ये छोटा, इसको अलाइन करते हैं. रिलैक्स, लूज. ब्रीद इन, ब्रीद आउट. बस. अभी देखिए इक्वल है. रिलैक्स, ब्रीद इन, ब्रीद आउट. ओके. प्लीज बैठिए आप. गर्दन के पीछे लाइए हाथ. लूज, रिलैक्स. एल्बो नीचे लाइए. ब्रीद इन,
ब्रीद आउट, वन मोर टाइम, बस रिलैक्स, सॉरी। नेक के पीछे लाइए हाथ, लूज छोड़िए, एल्बो नीचे, सांस लीजिए, छोड़िए, लूज छोड़िए, लूज, बस। टर्न मेरी तरफ करना है आपको, फोल्ड, स्ट्रेट, ऐसा ही जॉइंट, लूज, सांस लीजिए, छोड़िए, बस वन मोर टाइम, सांस लीजिए, छोड़िए, बस ये थ्रस्ट करना था। टर्न दैट साइड, लॉक, नेक को इधर घुमाइए, रिलैक्स कीजिए। हाँ, अच्छा चल रहा है सर, बढ़िया। सांस लीजिए, छोड़िए, वन मोर टाइम, बस रिलैक्स, वेट, सीधा लेटिए, लाइए, यस, रिलैक्स, पास लाइए दोनों पैर, पास लाइए, पास लाइए, वेट, खोलिए एक बार, पास लाइए, बस। इसको फोल्ड कीजिए दोनों पैर, ये वाला भी फोल्ड, ऐसा खोलिए, मेरे हैंड रोकिए, मेरे हैंड को लॉक करना है, पास लाइए, क्लोज, आई नो, लेके आइए पास एक बार, लाइए, रिलैक्स, ओपन कीजिए, दोनों खोलिए, जोर लगाइए थोड़ा, यस, लगाइए जोर, ओके, और लगाइए थोड़ा जोर, अभी वापस लास्ट, यस, गुड, आएगा। ये एक्चुअली इसमें कैसे फील हो रहा है, जैसे कोई बटरफ्लाई जो हाँ, लाइक पुल करते हैं ना, ये प्रॉपर नहीं सीधे है, टच नहीं हो रहा है, टच हो जाता है, ये नहीं हो रहा है टच, और उसकी वजह से पूरा फील कर रहा है। इसको यहाँ से सीधा कीजिए, इसको सीधा कीजिए, इसको फोल्ड कीजिए, लीजिए, धीरे छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स, ये पेन है, आप पैर को ये टर्न कीजिए, हाँ ये लेफ्ट, हाँ ये मूवमेंट कीजिए, ट्राई कीजिए, बस, थोड़ा सा, बस, थोड़ा सा मूवमेंट कीजिए, वही राइट लेफ्ट, हाँ गुड, यस, फेस उधर करके बैठिए, इसको कुछ और करवाते हैं, बैठिए, हाँ, जबरदस्त फील कर रहा है ये जॉइंट। उल्टा लेटिए एक बार, सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए, बस, रिलैक्स, सॉरी, इसे ठीक लगेगा आपको भी। बैठिए एक बार धीरे धीरे, ये हाथ दीजिए, रिलैक्स कीजिए, ओके, ये वाला हाथ दीजिए, रिलैक्स कीजिए, ओके, रिलैक्स कीजिए,
Yes, breathe in, breathe out. यहाँ ये एक बार खड़े हुइए, मेरे हाथ के ऊपर हाथ लॉक कीजिए, एल्बो आगे टच कीजिए, सांस लीजिए, बस. Give this hand. नहीं ठीक हो जाएगा. ओवरऑल सर सारा ही टाइट. इस वाले हाथ को यहाँ रखिए, यहाँ रखिए. एल्बो को पीछे की तरफ शिफ्ट करना है. वेट. अभी लेके आइए पीछे. एल्बो पीछे. लाइए एल्बो पीछे. ये वाला एल्बो पीछे. ओके. इधर लाइए. वेट. लेके आइए एल्बो पीछे. ओके. रिलैक्स. वॉक करिए थोड़ा सा. मैं पूजा बागला जयपुर से हूँ. मुझे बैक में प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा थी, तो डॉक्टर पंकज सर के पास मैं आई थी फर्स्ट टाइम. मैं यूट्यूब से देख के आई थी, तो उससे मुझे तब मैं आई थी. बैक में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी, अब उससे कहीं ज़्यादा रिलीफ मिला है मुझे. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें.